तो डिकोडिंग वाईटी की वीडियोस को इतना क्लियर बनाने के लिए सबसे खास चीज़ जो होती है वो होती है एक साउंड इफेक्ट। और ऐसे ही 30+ साउंड इफेक्ट मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ, जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगी। और वो सारे साउंड इफेक्ट डिकोडिंग वाईटी भी यूज़ करता है। तो साउंड इफेक्ट कहाँ से लेना है उससे पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट सुन लो। सो गाइस, जैसे कि आप लोगों ने साउंड इफेक्ट को सुना, ये साउंड इफेक्ट कितने कमाल के है। ये कहाँ से डाउनलोड करना है? तो सिंपली आपको टेलीग्राम चैनल पे आना है और यहाँ पर सर्च करना है परवेज़ नूराशी। यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट बिल्कुल ही फ्री में देखने को मिल जाएगा। तो जाओ वहाँ से डाउनलोड करो और ऐसी धमाकेदार चीज़ देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करो, परवेज़ नूराशी।